इसका हमारा पहला सवाल है, किस भारतीय अभिनेता को पर्यावरण संरक्षण के लिए गोल्डन ग्लोब ऑनर्स फाउंडेशन में से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों किस भारतीय अभिनेता को पर्यावरण संरक्षण के लिए गोल्डन ग्लोब ऑनर्स फाउंडेशन से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर क्या होगा? ए पंकज त्रिपाठी को, बे अक्षय कुमार को, से सोनू सूद को, या फिर दे अनिल कपूर को। तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर होगा बे अक्षय कुमार को। तो